रक्षा के क्षेत्र से बहुत ही शानदार न्यूज सामने निकल कर आ रही है। भारत अब अपने डिफेंस के सामान के इंपोर्ट को कम करने के लिए यूरोप की कंपनी के साथ एक एमओयू पर साइन किया है। बीईएल भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने यूरोप की बेलारसियन फर्म के साथ एक डिफेंस क्षेत्र में एक एमओयू पर साइन किया है। अब भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने एयरबोर्न की कंपनी के हेलीकॉप्टर को भारत के अंदर मैन्युफैक्चर करने वाली है। इससे भारत की मेक इन इंडिया स्कीम को बहुत ही तेजी से बूस्ट मिलने वाला है और भारत अपने रक्षा के क्षेत्र में आत्मनिर्भर के लिए एक और कदम बढ़ा दिया है। इस पर आप सभी क्या सोचते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं।